Well, hello aviation lovers, guys, very good evening to all. A lot of students are receiving a message in their phone ki bhai do drop your CV. Aapko kuch aisa message aa raha hoga guys after applying for Jet Airways. Well, what I will suggest is that ki don't send your resume, right? Ye jaise ki aap dekh sakte hain ki yahan pe saaf saaf likha hua hai Jet Airways group se message aaya karke. Well, lot of people they have today applied for the job in Jet Airways, right? Lot of people they have applied for today's job at Jet Airways. What we have came to know that कि भाई जो vacancies आई है उसमें आप लोगों को वो बोल रहे हैं कि do send your resume again. यार जब आपने एक बार resume भेज दिया है right in their office, ये जो vacancy release हुई थी guys, ये vacancy कल release हुई थी right in the Jet Airways official website और official LinkedIn ID. और मजे की बात तो ये है कि अभी भी available है ना, अभी भी इन्होंने ये हटाई नहीं. I don't know what is happening. मुझको तो ऐसा लग रहा है कि ये जो LinkedIn profile से handle कोई और कर रहे हैं ना कि official handle कर रहे हैं. राइट, सो नाउ डिस्कस करेंगे इसके बारे में डिटेल में. बट बिफोर स्टार्टिंग दिस थिंग लेट मी डिस्कस फ्यू थिंग्स. लास्ट नाइट जेट एवेज अपलोडेड सम न्यू वैकेंसीज इन इट्स ऑफिशियल लिंक्डइन अकाउंट, राइट. और उसी को देख के जो है लोग वीडियोस बनाते हैं, उसी को देख के जो है पीपल दे यूज टू मेक वीडियोस एंड वी आल्सो रेफर्ड दैट थिंग. देखो कभी भी मैं वैकेंसी का वीडियो बनाता हूँ या कुछ होता है सो वी यूज टू रेफर्ड वन थिंग, है ना. हम हमेशा ऑफिशियल वेबसाइट में जाते हैं, दिखाते हैं कि इन ऑफिशियल वेबसाइट इट इज मेंशनड हियर, राइट. सो यस्टरडे व्हेन आई मेड द वैकेंसी video, sorry, today evening, I guess afternoon I made the vacancy video, तो I referred this thing, है ना. मैंने इसको referred किया था कि यहाँ से जो है Jet Airways की official LinkedIn account से, तो वहाँ पे ये चीज mentioned थी. But now what lot of students are receiving a message, उनको ये message आ रहा है कि dear aspirant, dear your interview has been scheduled, please find the interview details attached. Interview date 25 March to 27th March, salary per month तो 30,000 से लेके 42,000 रुपए. तो guys देखो, मेरा सजेशन ये रहेगा कि लॉट ऑफ स्टूडेंट्स हैव रिसीव्ड दिस काइंड ऑफ मैसेज. आपको अपना रिज्यूमे भेजने की जरूरत नहीं है कि कौन है, वी कैन नॉट से, है ना. जेट ग्रुप से मैसेज तो आ गया लेकिन मेरे को तो यार ये फेक लग रहा है. तो व्हाट आई विल सजेस्ट, जितने भी देखो मुझे बाहर के स्टूडेंट नहीं पता, इवन तो जो सब्सक्राइबर भी हैं, प्लीज अपने रिज्यूमे मत शेयर करना यहाँ पे. रीजन ये है कि भाई फेक जॉब है यार, एब्सोल्युटली फेक जॉब है ये, है ना. फेक जॉब ही है ये, कहीं ना कहीं ऐसा हो गया है, ठीक है. सो डोंट शेयर योर रिज्यूमे. यहाँ पे अलग अलग नंबर दिखा रहे हैं, ठीक है. Your interview has been scheduled. Please find the interview dates attached. Interview date this. Salary 30,000 से लेके WhatsApp और on your resume on this. ठीक है, पहला ये. दूसरे को अलग नंबर है, तीसरे को अलग नंबर, तो चल क्या रहा है यार ये, ठीक है. So guys, don't share your resume with anyone. Right? Lot of students are giving a call to me. ठीक है, so don't share your resume with anyone. Especially जो coaching वाले हैं, वो तो आप share करना ही मत किसी को resume. ठीक है, बाकी जो है बाकी लोग भी मत suggest, बाकी आप लोग भी मत share करना अपना resume. Because guys, this is a fake job update by an, you can say ki jis airlines ka hai ye, theek hai ye, but it looks like fake. Yeah, it is absolutely fake guys, so don't share your resume with anyone. Okay, har bar alag number aa rahe hain, 7222921 76916. Itna temporary thodi hai yaar Jet Airways, theek hai, itna temporary nahi hai. So what I will suggest is that don't share your resume with anyone, because this was the official. Aisa nahi hota, ठीक है. हायरिंग ऐसी नहीं होती. जेट एवेज की हायरिंग का मैंने वीडियो ऑलरेडी बना रखा था, बट मैंने अपलोड नहीं किया था उसे, राइट. तो थोड़ा और समय लगाएंगे अपलोड करने में, बिकॉज दिस इज नॉट अ ऑफिशियल वे टू टेक द इंटरव्यू. इट लुक्स लाइक फेक, इट्स नॉट लुक लाइक फेक, इट्स एब्सोल्युटली फेक, ठीक है. सो गाइस, डोंट अप्लाई फॉर दिस काइंड ऑफ जॉब. एंड इफ यू हैव शेयर ऑलरेडी शेयर योर रिज्यूमे, प्लीज रिट्रैक्ट योर रिज्यूमे. आप अपने रिज्यूमे शेयर कर चुके हो तो रिज्यूमे वहां से डिलीट मार दो. हाँ, कोचिंग के स्टूडेंट तो डिलीट मारे दो रिज्यूमे वहां से, ठीक है, बिकॉज दिस इज अ गाइस फेक जॉब, इट्स कन्फर्म्ड, राइट. वन मोर थिंग, उन्होंने अभी भी यहाँ से वैकेंसी का वीडियो नहीं निकाला है. सो नॉट वैकेंसी का वीडियो, अपडेट यहाँ से नहीं निकाला है. अगर हम जेट एवेज की ऑफिशियल वेबसाइट में जाएं तो उन्हें कायदे से यहाँ से रिमूव कर देना चाहिए था, ठीक है. अगर हम डिस्कस करें यहाँ पे, ठीक है, जेट एवेज मुंबई बेस के लिए वैकेंसी, ग्राउंड स्टाफ अप्लाई नॉमे में क्लिक मारता हूँ मैं. सो अगर मैं अप्लाई नॉमे क्लिक मारता हूँ, टर्बो हायर करके दिखा रहा है, द जॉब इज क्लोज, ठीक है. तो वाइट्स क्लोज गाइज, वाइट्स क्लोज, है ना, वाइट्स क्लोज भाई, क्योंकि फेक है ये, ठीक है, दैट्स वाई इट्स क्लोज, ठीक है. ये ऐसे कर दिया इन्होंने, कायदे से तो इन्हें सामने से भी रिमूव कर देना चाहिए था, बट लिंक वगैरह सब कुछ हट चुकी है, तो आपको इसमें अप्लाई करने का कोई सीन बनता ही नहीं है, ठीक है. तो डोंट अप्लाई गाइस, दिस इज अ अपडेट विच वी हैव ट्राइड टू गिव, कि सबसे फास्ट अपडेट दे लोगों को. और यहाँ पे हमने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम में भी लोगों को बोल दिया कि आप अप्लाई मत करिए. और एक चीज और गाइस, आप इंस्टाग्राम को फॉलो कीजिए. यहाँ पे हमने साफ साफ स्टूडेंट को बोल दिया कि एविएशन लाइफ स्टूडेंट स्पेशल मैसेज टू ऑल एविएशन लाइफ कोचिंग स्टूडेंट एज वेल एज ऑल एविएशन लाइफ सब्सक्राइबर, डोंट शेयर रिज्यूमे विद जेट एयरवेज एचआर टीम. If someone can delete your chat, it sounds to me like fake because salary which they are providing to ground staff is more than crew. है ना? आज तक कभी ऐसा हुआ नहीं, पहली बार ऐसा हो रहा था. तो guys,
मैंने अब इतने सालों से मैं रिक्रूटमेंट देख रहा हूँ, 8-9 साल हो चुके हैं इनके इंटरव्यूज, रेज्यूमे, ये सब बहुत दिनों से देख रहा हूँ, बट आज तक कभी ऐसा इंसिडेंस हुआ नहीं। दिस इज द फर्स्ट इंसिडेंस। तो गाइस, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और अपने रेज्यूमे किसी को शेयर मत कीजिए गाइस, ठीक है। चलो गाइस, बाय बाय एवरीवन, डू एंजॉय एंड बाय बाय, टेक केयर, नमस्कार एंड जय हिंद टू ऑल, बाय बाय एवरीवन गाइस।